काम कर सकता हूँ। अच्छा तो ऐसी बात है, तो चल मेरे साथ में और लाडू घोंसला गर्म रखने के लिए लकड़ियाँ जमा करने के लिए जंगल में जा रहे हैं, तू भी चल हमारे साथ। कालू कौवा बोला तो वह उनके साथ जाने के लिए तैयार हो गया। हाँ हाँ चलो, मैं तैयार हूँ। देख ले तू कहीं अभी बोल रहा हो बीच में काम छोड़कर कहीं भाग तो नहीं जाएगा। अगर तूने ऐसा किया तो मैं तुझे ग्रुप से निकाल दूंगी। तो बैठे रहना रात में ठंड में ठिठुरते हुए। नहीं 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 सुन।